वैसे जिम गए होंगे मेरा ख्याल है। ये पल हमें याद आएंगे। राबिया तुम्हें नहीं ये पल याद आएंगे यार? कौन से पल? फ्रिज जा रही है जो मामा आप इतना खड़खड़ है जा रहे हो तुसी ना जाओ यार। ना जाओ। हाँ यार तुसी ना जाओ यार। अरे मामा ये साथ ही रखने हैं, ये वो चोरी नहीं मामा, जिनको बेची है ना फ्रिज उन्हीं को ही जाएगा। है खुद रखा ये खुद खरीदा था? अच्छा मुझे लगा फ्रिज के साथ। इसके 60 रुपीज एक्स्ट्रा। मम्मा ये टूटा भी पड़ा है, आपने वैसे लेके करना क्या है? मामा ने कुछ भी नहीं हीरा हमारी पुरानी वाली फ्रिज हमने 2.5 लाख रुपए की ली थी अच्छा। और 50,000 में बिकी है। शुक्र करो बिक गई है। मामा